Savita Nagpal here. Welcome to my kitchen, Savita Nagpal's Magic Kitchen. As our mother tongue is Hindi, my all videos are in Hindi language. But there is always an English recipe. Recipe is मखनी पनीर. आप इस मखनी ग्रेवी में कोई भी रेसिपी, पनीर की जगह मशरूम भी डाल सकते हैं, बटर मशरूम, आप इसमें चिकन भी डाल सकते हैं, बटर चिकन भी बना सकते हैं, आप इस रेसिपी में कुछ भी डाल सकते हैं। ये विदाउट ऑनियन एंड गार्लिक है। कुछ रेसिपीज हमारे पास ऐसी होनी चाहिए जिसमें हम लहसुन प्याज का यूज ना करें। घर में कभी कोई पूजा होती है तो हमें बिना लहसुन प्याज का खाना बनाना होता है। तो चलिए मैं आपको मखनी पनीर के इंग्रेडिएंट्स दिखाती हूँ। टमाटर, बटर, इसमें हम बटर और ऑयल दोनों यूज करेंगे। काजू, साबुत लाल मिर्च, ये है साबुत लाल मिर्च, छोटी इलायची, अदरक, तेज पत्ता, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, नमक, दूध, क्रीम। अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप घर की फ्रेश मलाई लीजिए और उसको थोड़ा सा बीट करके यूज़ कर लीजिए। शहद, ये है शहद, क्योंकि ये सब्जी हम सिर्फ टमाटर में बना रहे हैं तो सब्जी थोड़ी खट्टी ना हो जाए तो हम उसको बैलेंस करने के लिए थोड़ा सा शहद डालेंगे। अगर आपके पास शहद ना हो तो आप इसमें थोड़ी सी चीनी भी डाल सकते हैं। और जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है पनीर। तो चलिए अब हम इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम टमाटर को बॉईल करेंगे। सात से आठ टमाटर में 4 जनों के लिए सब्जी बन जाती है। जब तक ये टमाटर पानी में बॉईल आता है मैं टमाटर काट के इसमें डाल देती हूँ। 5 से 10 मिनट में ये टमाटर उबल जाएंगे। अभी मैं इसमें और भी इंग्रेडिएंट्स डालूंगी, बस मैं ये टमाटर काट दूँ फिर मैं बताती हूँ इसमें और कैसे डालना है। आप चाहें तो आप इसको कुकर में भी सीटी दिला सकते हैं। कुकर में आप 2 सीटी दिला दीजिए और टमाटर आसानी से गल जाते हैं। से 8 टमाटर ले रही हूँ मैं और इसमें मैं बस 8 या 10 काजू डालूंगी। अगर आपको काजू से ज़्यादा हैवी सब्जी लगती है तो आप काजू को अवॉइड कर सकते हैं, आप इसमें काजू ना डालें। लेकिन स्पेशल सब्जी बन रही है, थोड़ी सी रिच सब्जी है तो इसमें दूध, मलाई, बटर सब कुछ ही डल रहा है। तो चलिए यहाँ पर टमाटर डाला है, इसके साथ में एक साबुत लाल मिर्च डाल रही हूँ। अगर आपका टेस्ट कम मिर्च का है तो फिर आप सिर्फ पिसी हुई लाल मिर्च डालें, आप ये साबुत लाल मिर्च ना डालें। एक तेज पत्ता, तेज पत्ते को भी हम इसी टाइम डाल रहे हैं, ये भी टमाटर के साथ उबल जाएगा। अदरक, थोड़ी सी अदरक भी डाल रही हूँ मैं और 2 से 3 इलायची मैं इसमें डाल रही हूँ। बस अब ये 10 मिनट उबलेगा और 10 मिनट बाद ये टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे। अभी 10 मिनट में ये ठीक हो जाएंगे। एक और इंग्रेडिएंट हम इसमें डालेंगे वो है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी सब्जी बनने के लास्ट में डालेंगे। कसूरी मेथी से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अभी ये उबलते रहेंगे तो मैंने यहाँ पर पहले ही उबाल के रखे हुए हैं। जब ये थोड़े से उबल सॉफ्ट हो जाएंगे फिर हम गैस बंद कर देंगे और इनको ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएंगे तो हम इसको मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। पीसने के बाद हम इसको छान लेंगे। टाइम सेविंग के लिए ये मैंने पहले से ही करके रखा हुआ है। आप इस तेज पत्ते को निकाल दीजिए और आप इसको ऐसे छान लीजिए। 5
ये बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है, चाहे घर में कोई पार्टी हो या कोई गेस्ट आ रहे हो, आप इसको बना सकते हैं। विदाउट ऑनियन एंड गार्लिक है तो हर कोई इसको खा सकता है। कभी कभी थोड़ी ऐसी सब्जी भी बना लेनी चाहिए जो हैवी है, लेकिन डेली इतनी हैवी सब्जी नहीं खानी चाहिए, ना ही मैं डेली बनाती हूँ। कई बार तो मैं इसमें काजू भी नहीं डालती हूँ। तो चलिए, अब हमने इसको छान लिया है। अभी इसमें थोड़ा सा और है, थोड़ा सा और मैं इसको छान लेती हूँ। आप बिल्कुल अच्छी तरह छान लीजिए, सारा गुदा गुदा निकल जाएगा, बीच बीच छलनी में रह जाएंगे। अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि इस सब्जी का नाम है मखनी पनीर, बटर पनीर, तो हम इस बटर पनीर तो हम इसको बटर में बनाएंगे। थोड़ा सा ऑयल भी डालेंगे, खाली बटर जल जाता है। थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा ऑयल, दोनों ही चीज़ें डाल देंगे। आप चाहें तो आप इसमें उबालने में दालचीनी, लौंग, मोटी इलायची कुछ भी डाल सकते हैं। मैंने छोटी इलायची डाली है, मैंने दालचीनी, लौंग, इलायची कुछ नहीं डाला। मैं लास्ट में ज़रा सा गरम मसाला डालूंगी इस सब्जी में, इसलिए, क्योंकि अगर मैं उबालने में भी डाल दूंगी, लास्ट में भी डाल दूंगी, तो वो बहुत तेज मसाले हो जाएंगे। अब ये बटर मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें ½ टीस्पून से ज़रा सा ज़्यादा नमक डालेंगे। लाल मिर्च हम इसमें 1/4 टीस्पून डालेंगे, क्योंकि उसमें भी हमने एक साबुत लाल मिर्च डाली है टमाटर को उबालते टाइम। धनिया इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डल जाता है, 1 टीस्पून धनिया डाल देंगे। गरम मसाला हम इसमें लास्ट में डालेंगे। बस ये मसाले हो गए हैं। अब हम इसमें ये टमाटर का मिक्सचर डाल देंगे। अब आप इस स्टेज पे देख लीजिए कि आपने टमाटर को उबालते टाइम कितना पानी डाला था और इसमें कितना है। अगर ये आपको पतला लग रहा है तो आप इसको थोड़ा सा गाढ़ा कर लीजिए। लास्ट में हम इसमें दूध और क्रीम डालेंगे। क्रीम डाल के सब्जी को ज़्यादा पकाते नहीं हैं, बस क्रीम डालने के तुरंत 2 मिनट बाद ही हम गैस बंद कर देते हैं। अभी तो मैं ये सब्जी गैस पे बना रही हूँ, माइक्रोवेव में भी ये सब्जी बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही जल्दी भी बनती है। किसी दिन मैं माइक्रोवेव में भी बनाऊँगी, ये रेसिपी लेके आऊँगी माइक्रोवेव में भी। थोड़े दिनों में मैं माइक्रोवेव कुकिंग भी स्टार्ट करने वाली हूँ। बस अभी इसमें एक उबाला आ जाएगा तो हम इसमें दूध और क्रीम डालेंगे। इस सब्जी को बनने में ज़्यादा देर नहीं लगती, क्योंकि इसमें प्याज नहीं डलता है, तो वो प्याज भूनने का भी टाइम बच जाता है। मैं इसको तेज वाली गैस पे कर देती हूँ, तो ये थोड़ा जल्दी बन जाएगा। बस अब देखिए इसमें उबाला आना स्टार्ट हो रहा है। अगर आपको लगे कि इस टाइम ये थोड़ी आपकी थिक ग्रेवी है तो आप इसको थोड़ा दूध से कर लीजिए, और यदि ये पतली है तो आप इसको थोड़ा और उबाल लीजिए। ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ये सब्जी बहुत ज़्यादा पतली अच्छी नहीं लगती है, ये थोड़ी गाढ़ी ही होती है। अगर आपका टमाटर उबालते टाइम ज़्यादा ही पानी डल गया है तो आप इस स्टेज पे गाढ़ा कर लीजिए। अब इसमें 1/4 कप के अबाउट दूध डाल देंगे। दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। अब मैं इसमें मलाई डाल रही हूँ। आप चाहें तो आप ये फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, पर फ्रेश क्रीम कई बार घर में नहीं होती, तो घर की ये मलाई तो रहती ही है जो दूध पे आती है। ये होममेड क्रीम है, तो आप इसमें मलाई डाल दीजिए। इस सब्जी में हल्दी नहीं डलती है, तभी इसका कलर ऐसा आता है। बस अब ये सब्जी
तैयार है। हम इसमें पनीर डाल देते हैं। क्योंकि इसमें खाली टमाटर ही डाले हैं, सिर्फ टमाटर से ये सब्जी खट्टी हो गई है, हो जाती है, तो अब हम इसमें थोड़ा सा शहद डाल देते हैं। अगर आपके पास शहद ना हो तो आप इसमें चीनी के भी दाने डाल सकते हैं। आप 1/2 टीस्पून चीनी डाल दें, या आप अपने टमाटर की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग इसमें चीनी डाल दें, अगर आपके पास शहद ना हो तो। लास्ट में हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे और 1 पिंच गरम मसाला डालेंगे। ये सब्जी ठंडी होने के बाद थोड़ी गाढ़ी हो जाती है, कढ़ाई गर्म होती है, और कई बार होता है कि हम सब्जी थोड़ा पहले बना के रख देते हैं और खाना बाद में खाते हैं, तो दोबारा इसे गर्म करना होता है। तो इस स्टेज पे आप इसको बंद कर सकते हैं अगर आपने इसको दोबारा गर्म करके खाना है। अगर आपको इसी टाइम खाना है, तुरंत ही बनते हुए आपको खाना है, तो आप इस सब्जी टाइम थोड़ा गाढ़ा करके बंद कर सकते हैं। थोड़ी सी और इसको अभी गाढ़ा कर लेते हैं, 2 मिनट, थोड़ी सी पतली है, क्योंकि अभी हम इसे तुरंत ही सर्व करना है। अगर आपको इसको दोबारा गर्म करना है तब आप इस स्टेज पे बंद कर दीजिए। कढ़ाई भी गर्म होती है, तो कढ़ाई से भी सब्जी कढ़ाई में पड़ी पड़ी थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। पनीर को लास्ट में ही डालिए, नहीं तो पनीर टूट जाता है। ट्रायंगल शेप के पीस पनीर के बहुत अच्छे लगते हैं। आप चाहें तो आप स्क्वायर पीसेस में भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर ट्रायंगल पीस लिए हैं। तो लीजिए, हमारी मखनी पनीर तैयार है। इस मखनी ग्रेवी में आप कोई भी सब्जी बनाइए, मैंने मखनी पनीर बनाया है। आप इसे बनाइए और बताइए ये सब्जी आपको कैसे लगे। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग दिस।